नमस्कार, आप देख रहे हैं आरएमबी न्यूज। मौसम समाचार में आपका स्वागत है। देश भर के मौसम का हाल जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। दिल्ली एनसीआर में बारिश को लेकर आया ताजा अपडेट। आईएमडी ने बताया आज देश के इन राज्यों में होगी बारिश। कई दिनों की उमस भरी गर्मी के बाद मानसून एक बार फिर सक्रिय हो गया। जी हां, दिल्ली एनसीआर के इलाकों नोएडा, गाजियाबाद, फरीदाबाद, गुरुग्राम समेत पश्चिमी यूपी, हरियाणा, पंजाब और राजस्थान के अनेक हिस्सों में आज बादल छाए रहेंगे। कई इलाकों में हल्की से लेकर भारी बारिश तक हो सकती है। हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर में भी आज से बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग ने लोगों से पहाड़ी इलाकों में सावधानी से जाने की अपील की है। मौसम विभाग के मुताबिक आज केरल, कर्नाटक, केरल, उत्तराखंड, तेलंगाना और हिमाचल प्रदेश में मध्यम से तेज स्तर की बारिश हो सकती है। इसी तरह पश्चिमी यूपी, दिल्ली एनसीआर, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान और पश्चिम बंगाल में भी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मध्य प्रदेश के 16 जिलों में आज और कल बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। इसे देखते हुए सरकार ने प्रभावित जिलों में इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर की स्थापना कर प्रशासन को बचाव राहत अभियान के लिए तैयार रहने का निर्देश दिया है। गुजरात, महाराष्ट्र में बाढ़ जैसे हालात। गुजरात और महाराष्ट्र की बात करें तो वहां पर भारी बारिश से बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं। गुजरात के कई इलाकों में अब भी बाढ़ की स्थिति बनी हुई है और लोग प्रकृति के स्कोप को झेलने को मजबूर हैं। ओडिशा में अगले 5 दिनों तक बारिश। ओडिशा में आज से 5 दिनों तक तेज बरसात का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने तटीय इलाकों में रहने वाले लोगों को इस दौरान समुद्र में न जाने की सलाह दी है। छत्तीसगढ़ में आज और कल तेज बरसात की भविष्यवाणी की गई है। बिहार में गुरुग्राम शाम से झमाझम बारिश का दौर जारी है। राज्य में आज भी करीब 2 दर्जन जिलों में तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती है। रोजाना मौसम विभाग की ताज़ा खबरों से रूबरू रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।